नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू बियर्ड बायोलॉजी। मैं गौरव और मैं आज आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ इम्यूनोलॉजी का एक बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट टॉपिक, दैट इज थाइमस, ए प्राइमरी लिम्फोइड ऑर्गन थाइमस। एंड टुडे आई एम गोइंग टू डिस्कस अबाउट द पोजिशन ऑफ थाइमस ग्लैंड एंड व्हाट इज द हिस्टोलॉजिकल स्ट्रक्चर ऑफ द थाइमस एंड व्हाट इज द प्राइम फंक्शन ऑफ द थाइमस इन अवर बॉडी। सो विदाउट वेस्टिंग अवर टाइम, लेट मी स्टार्ट। सो एट फर्स्ट वी विल डिस्कस अबाउट द पोजिशन ऑफ द थाइमस ग्लैंड। ये थाइमस ग्लैंड कहाँ पर रहता है भाई? ये तो रहता है यहाँ पर हमारे चेस्ट पे, चेस्ट में इनसाइड अवर थोरासिक कैविटी, जस्ट अबव द हार्ट। थाइमस ग्लैंड इज सिचुएटेड जस्ट अबव द हार्ट इन अवर थोरासिक कैविटी। एंड थाइमस ग्लैंड इज ए बायलोब स्ट्रक्चर, वी कैन सी हेयर इट इज ए बायलोब स्ट्रक्चर। एंड इफ वी टॉक अबाउट द डेवलपमेंट ऑफ द थाइमस ग्लैंड, वेयर इट इज डेवलप्ड, द थाइमस ग्लैंड इट इज एक्चुअली डेवलप्ड इन द अर्ली एम्ब्रायनल स्टेज ऑफ द लाइफ बिफोर द डेवलपमेंट ऑफ द हार्ट ऑल्सो। व्हेन इसका मतलब है, मतलब हमारा अर्ली डेवलपमेंट होता है, मतलब अर्ली एम्ब्रायनल लाइफ में हार्ट डेवलपमेंट होने से पहले ही थाइमस ग्लैंड का डेवलपमेंट हो जाता है। और एट द टाइम ऑफ द बर्थ इट रीचेस द मैक्सिमम साइज, थाइमस ग्लैंड रीचेस मैक्सिमम साइज एट द टाइम ऑफ द बर्थ। आफ्टर दैट एज बढ़ने के साथ साथ इसका साइज डिक्रीज करता रहता है, डिक्रीज विद द एज, द साइज ऑफ द थाइमस ग्लैंड एक्चुअली डिक्रीज विद द एज। अब हम थाइमस ग्लैंड की हिस्टोलॉजी के बारे में बात करेंगे। सो थाइमस ग्लैंड इज एक्चुअली कवर्ड फ्रॉम द आउटसाइड बाय ए कैप्सूल, ए कनेक्टिव टिश्यू कैप्सूल। इट इज कवर्ड बाय आउटसाइड ए कनेक्टिव टिश्यू कैप्सूल एंड द आउटर पोर्शन ऑफ द थाइमस ग्लैंड, आउटर पोर्शन ऑफ द थाइमस ग्लैंड वी यूज टू कॉल इट द कॉर्टेक्स, इट इज द कॉर्टेक्स पोर्शन। एंड द इनसाइड पोर्शन इट इज द मेडुला, इनसाइड पोर्शन इट इज द मेडुला। एंड द थाइमस ग्लैंड इज It is actually zonated in several lobules. We can see these are the lobules. The thymus gland is divided inside by these lobules, and these lobules are separated by a connective tissue streak. Connective tissue streak. We can see here. These are the connective tissue streak. We used to call these trabeculi. Okay, after that we will discuss about the cells we find in the inside the thymus. At first we will discuss about the thymocytes. Thymocytes are the immature T lymphocyte cells, thymocytes. They are actually generated in the thymocytes actually generated in the bone marrow. After development in the bone marrow, they used to come in the thymus for maturation. We can see the thymocyte, there is highest condensation, the density of the thymocytes inside the cortex is maximum, and in the medulla it is sparsely distributed. Iska matlab iska density cortex mein zyada hota hai thymocytes ka, aur medulla portion mein thymocytes ka jo density wo thoda kam hota hai. Let we talk about the other cells of the thymus. At first, the nerve cell. It is the nerve cell, and it is the interdigitating dendritic cell. These are the nerve cell inside thymus. These are the interdigitating dendritic cell. ये जो लाल लाल cells हम देख रहे हैं, और एक होता है medullary epithelial cells. Medullary epithelial cells कुछ होता है, और एक important cell जो होता है macrophages. तो macrophages, interdigitating dendritic cells, nerve cells, these are the cells inside the thymus. So, तो क्या होता है? Developing thymocytes physically interact with the stromal cells. These are the developing thymocytes. They used to interact physically with this nerve cell. Nerve cells, it is actually thymic epithelial cells. मतलब thymus gland के अंदर जो epithelial cells होता है, वो होता है ये nerve cell. And these thymic epithelial cells have long membrane process. We can see here, these thymic epithelial cells have this kinds of long epithelial cell by which it remain contact with this thymocyte. They remain contact with this thymocyte cell, which is actually essential for the nourishment. Thymic epithelial cell or nerve cell have a long membrane process, which actually used to
keep them surround 50 thymocytes simultaneously. They can make मतलब वो 50 thymocyte को के साथ एक साथ अटैच रह सकता है वहां पर. अब हम डिस्कस करने वाले बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट एक टॉपिक जो थाइमस के अंदर होता है, वो होता है ये है थाइमस के अंदर यहाँ पर नॉन सेल्फ रिएक्टिंग थाइमोसाइट्स अलाउड टू मैच्योर. हाँ, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि नॉन सेल्फ रिएक्टिंग थाइमोसाइट्स अलाउड टू मैच्योर एंड सेल्फ रिएक्टिंग थाइमोसाइट्स अंडरगो एपोप्टोसिस. इसके लिए हमको ये जानना ज़रूरी है कि नॉन सेल्फ रिएक्टिंग थाइमोसाइट्स एंड सेल्फ रिएक्टिंग थाइमोसाइट्स क्या होता है. एक्चुअली जो यहाँ पर जो थाइमोसाइट्स होता है, जो ये थाइमोसाइट्स जो बोन मैरो से आता है, सब थाइमोसाइट्स का मैच्यूरेशन थाइमस के अंदर नहीं होता है. अप्रोक्सीमेटली 97% मतलब मैक्सिमम थाइमोसाइट्स का एपोप्टोसिस हो जाता है. मतलब सेल सुइसाइड, प्रोग्राम्ड सेल डेथ हो जाता है एपोप्टोसिस 97%. किस लिए होता है? क्योंकि जो थाइमोसाइट्स यहाँ पर मैच्यूरेशन के लिए आता है, उनमें कुछ थाइमोसाइट्स मतलब मैक्सिमम थाइमोसाइट्स दे आर सेल्फ रिएक्टिंग थाइमोसाइट्स, मीन्स दे आर रिएक्टिंग अगेंस्ट आवर सेल्फ एंटीजन. दे आर रिएक्टिंग आवर सेल्फ एंटीजन मतलब हमारे शरीर के अंदर जो नॉर्मल सेल्स है, सेल के ऊपर जो डिफरेंट रिसेप्टर्स होता है, जो नॉर्मल एंटीजन हमारा मतलब सेल्फ के खिलाफ वो मतलब रिएक्टिव होता है, तो वो सेल्फ रिएक्टिंग थाइमोसाइट्स कहलाता है. और बाकी जो 3% थाइमोसाइट्स होता है वो नॉन सेल्फ रिएक्टिंग थाइमोसाइट्स होता है. तो ये थाइमस ग्लैंड का एक बहुत ज़्यादा ज़रूरी काम होता है कि सेल्फ रिएक्टिंग थाइमोसाइट्स अंडरगो एपोप्टोसिस इनसाइड द थाइमस एंड द नॉन सेल्फ रिएक्टिंग थाइमोसाइट्स. इट मीन्स द नॉन सेल्फ रिएक्टिंग थाइमोसाइट दैट इज 3% थाइमोसाइट्स ओनली अंडरगो maturation inside the thymus gland. It is so much important, and this process is called selection, and selection process is so much important, and ये एक बहुत ज़्यादा important काम होता है thymus gland का. इसके बाद हम और एक important topic जो है यहाँ पर, तो यहाँ पर हमको जो ये जो structure हम यहाँ पर देख रहे हैं, ये structure जो होता है Hessel's corpuscle, देखिए inside the thymus gland. These are the Hessel's corpuscle inside the thymus gland. So what is the Hessel's corpuscle? In many questions, it has been asked that what is the Hessel's corpuscle and what it used to find. So Hessel's corpuscle we used to find in the medullary portion of the thymus gland. It is formed of eosinophilic type 4 epithelial reticular cells arranged concentrically. The epithelial cell contain keratohyaline and bundle of cytoplasmic fluid, bundle of the cytoplasmic fiber actually. So a Hessel's corpuscle formed of the eosinophilic type 4 epithelial reticular cells arranged concentrically. Their epithelium, मतलब ये जो Hessel's corpuscle होता है, ये actually eosinophilic type 4 epithelial cell से बना हुआ होता है और यह कंसेंट्रिकली अरेंज्ड होता है. और यहाँ पर दो चीज़ों का डिपोजिशन होता है, वो एक होता है केराटोहायलाइन और एक होता है बंडल्स ऑफ द साइटोप्लाज्मिक फाइबर्स यूज टू एक्यूमुलेट इन द हेसल्स कॉर्पस्कल. एंड द फंक्शन ऑफ द हेसल्स कॉर्पस्कल इट हैज़ नॉट बी एक्सकेवेटेड येट. हमको पता नहीं एक्चुअली क्या मतलब हेसल्स कॉर्पस्कल, मतलब अभी साइंस इतना डेवलप्ड, मतलब साइंस को पता नहीं कि हेसल्स कॉर्पस्कल का काम क्या होता है. So it was the blueprint of the thymus gland. So thank you.